हम बहुत इन्वेस्टमेंट करते हैं अपने घरों पे और शॉप्स पे, अच्छे से अच्छा और महंगे से महंगा फर्नीचर खरीदते हैं। फ्लोर टाइल हो चाहे बाथ फिटिंग हो, हम किसी चीज में कभी कमी नहीं छोड़ते। फिर सिक्योरिटी को हम क्यों इग्नोर कर देते हैं? हमारे पास है हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा ट्रस्टेड कंप्लीट सिक्योरिटी सोल्यूशन बाय सिक्योरिक्स, जिसमें हम आपकी घर, दुकान या गोडाउन या किसी भी तरह की हाई रिस्क लोकेशन को प्रोटेक्ट करते हैं वायरलेस सेंसर्स के थ्रू। तो अगर आप भी चाहते हैं अपने घर, दुकान को सिक्योर करना, तो जरूर हमें कांटेक्ट कीजिए एट 9876801385। मैं आपका अपना मयंक फ्रॉम माय चैनल मयंक सेव्स। थैंक यू।